इस वीडियो में हम जिस ड्रग का रिव्यू करेंगे उसका नाम है रोंडेक सी। ये एक कफ सिरप है, यानी खांसी को ख़त्म करता है। इसमें आपको मुख्तलिफ ड्रग्स मिलती हैं एक ही सिरप में। जैसे कि मैं बताऊं, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन आती है, कॉर्बिनोक्सामीन मेलिएट, सूडोएफेड्रीन और ग्वाइफेनेसिन मुख्तलिफ तरह की डोजेज में अवेलेबल हैं। देखा जाए, सबसे पहले तो आप ज़रा कफ को समझिएगा ना। कफ आपके पास आता है एज अ रिफ्लेक्स, यानी ये ब्रेन से कंट्रोल होता है। जब आपका जो चेस्ट है, जो सांस की नालियां हैं, अगर वो कंजेस्ट हो जाती हैं या वहाँ पे कोई एलर्जन आ जाता है, तो फिर एक प्रेशर से हवा को बाहर निकाला जाता है, जिसको आप कफ कहते हो। अब अगर कोई इरिटेंट है या म्यूकस प्रोडक्शन हो गई, यानी बलगम बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो गया है, क्योंकि कफ दो तरह का होता है। एक होती है खुश्क खांसी, एक होती है प्रोडक्टिव कफ। खुश्क खांसी यानी ड्राई कफ में बलगम नहीं होता, जबकि प्रोडक्टिव कफ में बलगम होता है। तो इस तरह की मेडिसिन में अगर आप देखें, सूडोएफेड्रीन जैसे आती है। सूडोएफेड्रीन का काम क्या है कि वो कंजेस्शन को ख़त्म करती है। जो हमारी सांस की नालियाँ होती हैं वो कंजेस्ट हो जाती हैं, जकड़ जाती हैं, तो उसको रिलैक्स करवाने के लिए आपके पास सूडोएफेड्रीन है। फिर अगर आप देखें, इसमें आपके पास कार्बिनोक्सामीन मेलिएट आती है। अच्छा, ख़ास के बाद डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन क्या करती है, ये ज़्यादा ज़रूरी है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन जाती है ब्रेन में, और ब्रेन से हमारे कफ को कंट्रोल करती है ताकि हमें खांसी ना हो। इसके अलावा जो बलगम होता है उसको भी आराम आराम से ख़त्म कर लिया जाता है। तो फर्ज कीजिए किसी को ब्रोंकाइटिस है, या किसी को ऐसी नज़ला खांसी ज़ुकाम हो गया है, नेज़ोफेरेंजाइटिस किसी को है, या किसी को बार बार रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस हो रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में रोंडेक सी के जो सिरप होता है वो लिया जाता है। दिन में तकरीबन 5 ml का जो टीस्पून होता है, चाय का चम्मच जो होता है, वो 5 ml का होता है। तो दिन में तकरीबन 4 से 5 बार आप ले सकते हैं, ऐसे 4-4 घंटे के बाद ले सकते हैं। सो दैट इज कॉल्ड एज रोंडिक सी, जो कि कफ में बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी। इसके अलावा अगर आपका इस रोंडिक सी के हवाले से कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही इस चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।